ये है कैट एंड काउ पोज, जिसे संस्कृत में मर्जरी आसन या बिटली आसन कहते हैं। इसके बहुत सारे अनगिनत फायदे हैं, जैसे रीढ़ की हड्डी को लचीला बनाता है और इसकी जकड़न को दूर करता है, जिससे हमें बैक पेन में राहत मिलती है। गर्दन और कंधों की अकड़न को कम करता है, पाचन शक्ति को बढ़ाता है, सांसों को नियंत्रित करना सिखाता है। इस आसन में गहरी सांस लेने पर फेफड़ों की क्षमता बढ़ती है, तनाव और चिंता को कम करता है, शरीर का संतुलन सुधारता है, गति और स्थिरता का तालमेल सिखाता है। पैल्विक क्षेत्र के लिए ये जो आसन है बहुत अच्छा है, खासकर महिलाओं के लिए बहुत फायदेमंद है। थकान को कम करता है और शरीर में ऊर्जा को बढ़ाता है। इसी के साथ बाय बाय।